क्लासरूम में कुत्ता टॉमी बैठा है। टीचर बोलती है, टॉमी तुम फेल हो गए। टॉमी उदास होकर सिर झुका लेता है। वह घर आता है, देखता है उसकी मम्मी बीमार बिस्तर पर लेटी है। टॉमी रोते हुए कहता है, माँ मैं फेल हो गया। माँ मुस्कुराकर कहती हैं, बेटा फेल होना बुरा नहीं, कोशिश छोड़ना बुरा है। धीरे से आंखें बंद कर लेती है। टॉमी दिन रात मेहनत करता है, पढ़ाई लिखाई अभ्यास। अगले साल रिजल्ट आता है। टीचर कहती है, शाबाश टॉमी तुम पास हो गए। टॉमी आसमान की ओर देखता है और कहता है, माँ मैं कर दिखाया।